का बात है भैया? कौन आए रहो? कोई कहीं जाए रहो का? मुँह बताओ भाई। हाय जीजा, तुम आई है? हाय जीजा, हमारे ससुराल से आए रो लुक्का बुलाना है। हाय जीजा, हम नहीं जाए तो तुम्हारी खांसी नहीं सही उसे। हाय जीजा, तो हमको तो नहीं जाए। अरे रामकली, तुम जाओ आराम से, हमारी खांसी सही है, तुम चिंता ना करो। अब हम कतई गाँव में खेत से हैं, पानी ठंडो नहीं पिए हैं। और जीजी, तुम कैसे रहे हो? तुम तो काम वाम नहीं कर पाती। और तू जाना ना एक चुआ, तो हमने अपने मारे बुलाओ तो तू तो काट के मंदिर में और कराएगी जाए। हम तो अच्छो लुक्का बुलाना है रो। तू तो अपने जीजा से हम लगी है। जीजा खांसी आए रे, हम नहीं जाए। और लुक्का तेरे बुखार भजट तेरे भाई देख जाए। ले लुक्को भैया, या लुक्का भैया बैठो। अब बैठ लो, टाइम नहीं है। राम करी जल्दी चलो भाई। अम्मा बहुत याद करती, मेरो काम करो, अम्मा से नहीं काम होता। हाय भैया जीजा, कितनी खांसी आ रही। हम कह रहे तुम चले जाओ चुप ही हैं। जो लगाने पट्टी जीजा सही नहीं है, तो हम कते नहीं है। तुम चुप ही चले जाओ। तू कब पगले आई गई का जीजा जीजा कर रही? काल पट्टी भैया कुछ बोलते काहे नहीं? अब भैया हम का बोला है, हम तो कुछ नहीं बोले हैं। अरे भाभी, तुम तो कुछ बोलो, भेजा जाए। हाय लला, हम तो का तुमसे कड़े ले जाओ। अरे चलना राम कली, देर हो रही। कान ठेरू, अब तुम्हें का होइयो? तुम काहे जे चसुआ बाहर है का जाए नहीं अपने घरे? अब बताओ, और लुक्का ले ना हमू खांसी होगी तुम कभी देख ले। हमारे तो चिंता है। और तुम ठेरू आंसू बाहर से मरे जा रहे, जान दे भाई। नहीं रमकली आई जी, हम आंसू नहीं बाहर, हमें अपने आप निकलता आंसू। अरे चल राम कली चल, ये तो ड्रामा लोग ही रहे हैं। ड्रामा बस तुम, तुम्हारी अम्मा, हम नहीं गए कतई। जो हमारे जीजा रोए रहे, हम चले गए छोड़ के। उन्हें खांसी आ रही तो शर्म नहीं आता। ये